गिर तो नहीं गया रास्ते में? फर्स्ट एड लगा के आ रहा हूँ। भाई अच्छा एक ग्लव्स पहना था यार। हाँ नहीं तो हाथ मेरे को लगी है, बहुत तेज लगी हाथ में। अनलोड हो गया था गाड़ी से। अरे नहीं ऐसे ऐसे हुई, वो संभला ही नहीं रही भाई, कितना संभालने की कोशिश करा, फिर ऐसा गिरा हूँ, हाथ हाथ में लगी, ऐसे गिरा हूँ। भाई अच्छा वो ग्लव्स से नहीं गिट्टी घुस जाती। हाँ लगी है मेरे को, बहुत तेज लगी है यहाँ पे, पर अभी बीच में सही तो है। मेरे को मिहिर दिखना बंद हो गया, मेरे को लगा माथा चुप के साइड में गिर गया, मैं भूल गया। आगे देखा तो बहन जो गाड़ी नहीं चालू हो रही थी, गांड फट गई थी भाई। अबे ये BS6 में यही दिक्कतें आती हैं भाई, फ्यूल इंजेक्टर। ये गया है यहाँ पे लगी है, ये हल्का सा कट है यार, इतना दर्द हो रहा था ना अंदर ही अंदर। ये तो ठीक है, ये लग गया है, साला पहला स्क्रैच है गाड़ी का। वो जो डेंट पड़ा है ना, वो एथलीट्स के नीचे कोई मार के चला गया था। कहाँ एक पे? हफ्ता हुआ था बाइक अच्छा। को, वो देख। अरे बाप रे, लेट्स गो गाइस। वहाँ पहुँचा के हाथ से मैगी खिलाना है। क्या? वीडियो लेने मेरा तेरे फोन से। हाँ जल्दी। बना रहा है पीछे से। हाँ चल। हाँ बन गई वीडियो।
साहब एक नंबर। फाइनली एक कैजुअलिटी के बाद क्या लग रहा है यार मुझे? पहुंच गए। वीडियो बनाएगी नहीं तू मेरी? तेरी वीडियो तो बन रही थी भाई जब से। इसके बीच से उसकी वीडियो बननी चाहिए। तो क्यों नहीं बनी? क्योंकि